Hello students, okay, how are you? I hope you will be fine, safe at home, okay? Stay safe and stay at home, okay? But now we have to start our education also, study also. So, from today we are going to start grammar revision, grammar lecture, okay? First topic, we will see articles. You know very well that articles are three. A and the, but indefinite article is a and an, and definite article is the. Okay, and also you know very well that a and an. Okay, an is used before vowel a, e, I, o, u, and a is used other consonants. Okay, and definite article is used the. Before the definite things like the sun, the moon, etc. Okay, और अब a and the के examples आपको photograph के द्वारा भेजे जाएंगे, तो वो examples आपको solve करने हैं. इसमें हम ज्यादा deep में नहीं जाएंगे क्योंकि ये topic आपको अच्छी तरह से पता है. फिर भी मैं एक दो example आपके सामने solve करके दिखाता हूँ. First example, there is okay. Now we have to fill in the blanks with a and the a or an or the. Okay, there is dash dog in dash pool. Okay, so there is a dog in the pool. Okay, here pool is a definite noun, so we have to use the in this blank. And dog is a common noun, it is not vowel, it is consonant, begin from D. Okay, D is not a vowel, D is a consonant. इसीलिए उसके पहले हमें A लिखना है. Okay, now let's take second example. There is advertisement on radio. Okay, so there is dash advertisement on radio. Okay, advertisement A is not consonant, it is vowel. Okay, तो इसीलिए उसके पहले आएगा an. And radio is a definite noun. Okay, so उसके पहले आएगा the. So there is an advertisement on the radio. मुझे ऐसा लगता है कि ये दो एग्जाम्पल आपके लिए काफी है, क्योंकि आर्टिकल्स बहुत डिफिकल्ट टॉपिक नहीं है या हार्ड टॉपिक नहीं है कि जो आपको हुआ नहीं है. तो जस्ट हम ये छोटे छोटे जो टॉपिक है उन टॉपिक्स को हम रिवाइज करने जा रहे हैं. ओके, सो इसका होमवर्क आपको दिया जाएगा, तो आपको उसे सॉल्व करना है और आंसर सर को भेजना है. ओके ओके, नाउ सेकेंड टॉपिक इज प्रेपोजिशंस. ओके, यू नो प्रेपोजिशंस वेरी वेल, इन, ऑन, अबाउट, फॉर, ऑफ, बिटवीन, अमंग, एक्सेट्रा. So what is preposition? Preposition is a word or phrase that connects noun or pronoun and shows its relation to the other words in the sentences. That word is called prepositions. Okay, now let's take two or three examples for prepositions. You know very well prepositions definition is not important, but fill in the blanks with correct definition preposition is important. Okay, so see the examples. First,
stone. The bracelet was securely dashed its cover. Okay? The bracelet was securely dashed its cover. The preposition यहां आएगा in. Okay? In its cover. Second example. Alka sat dash her sick child. Alka sat her sick child. क्या आएगा यहां preposition? यहां prepositions आएगा beside. Alka sat beside her sick child. Okay? Third example. Third example, Nita and her family leave dash a house. Nita and her family leave dash our house. Nita and family live near our house. Okay? So these are the three examples of prepositions. You can solve many examples. As you know, the topic is very simple. Articles and prepositions. Both topics are very simple. दोनों topic बहुत ही simple है. आपको बहुत बार ये topic सिखाए गए हैं, आपने revise भी किए गए, लेकिन अब हम बेसिक से रिवाइज कर रहे हैं, इसलिए आर्टिकल्स और प्रीपोजिशंस दोनों हमने टॉपिक को रिवाइज किया है. ओके स्टूडेंट्स, थर्ड टॉपिक इज प्रीफिक्स एंड सफिक्स. एज आई अर्लियर से आपको ये टॉपिक बहुत अच्छी तरह से पता है, सफिक्स और प्रीफिक्स. प्रीफिक्स क्या है? जो हम किसी भी वर्ड के पहले जो कुछ वर्ड्स लगाते हैं उसको प्रीफिक्स बोलते हैं. एंड सफिक्स क्या है? जो वर्ड्स के बाद में, वर्ड्स दैट आर नॉट डिराइव्ड, ओके, कंपाउंडेड और डेवलप फ्रॉम अदर वर्ड्स दैट आर कॉल्ड प्राइमरी वर्ड्स एंड सेकेंडरी वर्ड्स. प्राइमरी वर्ड्स और सेकेंडरी वर्ड्स में प्रीफिक्स और सफिक्स आते हैं. जैसे कि प्रीफिक्स क्या है? प्रीफिक्स इज अ डिफाइंड वर्ड, उसको डिफाइन किया जाता है किसी भी वर्ड से. प्रीफिक्स डिफाइंड वर्ड और पार्ट ऑफ द वर्ड विच इज प्लेस एट द बिगिनिंग, जो वर्ड के शुरुआत में डिफाइन किया जाता है उसको प्रीफिक्स बोलते हैं. बिगिनिंग ऑफ अ प्राइमरी वर्ड टू फॉर्म अ न्यू वर्ड. मतलब जैसे कि किसी भी वर्ड के पहले हम प्रीफिक्स लगाते हैं तो प्रीफिक्स लगाने के बाद एक नया वर्ड वो तैयार हो जाता है. दैट इज बाय ज्वाइनिंग प्रीफिक्स वी मेक न्यू वर्ड. ओके, तो लेट्स टेक एग्जाम्पल. फर्स्ट एग्जाम्पल इज करप्शन. ओके, एग्जाम्पल हमने लिया है करप्शन. तो इसको अगर हम एंटी प्रीफिक्स लगाते हैं तो उसका हो जाएगा एंटी करप्शन. क्लियर? देन सेकेंड वर्ड इज एडी. एंड यू विल नो वेरी वेल दैट वी पुट दिस एट द बिगिनिंग ऑफ द एग्री और न्यू वर्ड तैयार हो जाएगा डिस एग्री. ओके, थर्ड एग्जाम्पल एक्शन. एक्शन के पहले हम लिखेंगे इंटर एक्शन या इनएक्शन. दो वर्ड इसके तैयार हो सकते हैं, इंटर एक्शन या इनएक्शन. ओके, क्लियर? सो दिस इज द एग्जाम ऑफ, दीज आर द एग्जाम्पल्स ऑफ प्रीफिक्स. ओके, फर्स्ट प्रीफिक्स. नाउ सफिक्स. ओके, अब सफिक्स क्या है? सफिक्स इज अ ऑल्सो डिफाइंड वर्ड और पार्ट ऑफ द वर्ड, बट इट इज प्लेस्ड एट द एंड ऑफ द वर्ड, नॉट द बिगिनिंग ऑफ द वर्ड. प्रीफिक्स शब्द के
पहले वर्ड के पहले उसको प्लेस किया जाता है और सफिक्स शब्द के बाद में एट द एंड ऑफ द वर्ड उसको प्लेस किया जाता है। जैसे कि एग्जांपल हम पहला लेंगे कंसीडर और उसे हम टी आई ओ एन सफिक्स लगाएंगे तो उसका हो जाएगा कंसिडरेशन। ओके, देन सेकेंड एग्जाम्पल फेथ, उसे हम सफिक्स लगाएंगे एफ यू एल फेथफुल। देर आर सो मेनी प्रीफिक्सेस एंड सफिक्सेस। सफिक्स या प्रीफिक्स कोई एक शब्द नहीं है, जैसे कि टी आई ओ एन या एफ यू एल, बहुत सारे सफिक्स है और प्रीफिक्स भी है जिसको हमको स्टडी करना पड़ेगा। थर्ड एग्जाम्पल, लास्ट एग्जाम्पल लिया हमने बैंक, उसको हमने सफिक्स लगाया आई एन जी और वर्ड तैयार हो गया बैंकिंग। ओके, सो दिस इज सफिक्स। ओके, सफिक्स एंड प्रीफिक्स, आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा कि प्रीफिक्स एंड सफिक्स में क्या डिफरेंस है। अगेन आई रिपीट, प्रीफिक्स जो है वो शब्द के पहले एट द बिगिनिंग ऑफ द वर्ड प्लेस किया जाता है और सफिक्स जो है वो वर्ड के एंड में प्लेस किया जाता है, दैट इज कॉल्ड सफिक्स। ओके,